इंद्रजीत जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। मैंने इस शायरी को सिर्फ आपके लिए बनाया है जी। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं बिना समय को गवाए हुए। इंद्रजीत जी, काश आपकी सूरत इतनी प्यारी ना होती, कि काश आपकी सूरत इतनी प्यारी ना होती, काश आपसे मुलाकात हमारी ना होती, हमारी ना होती। सपनों में ही देख लेते हम आपको इंद्रजीत जी, कि सपनों में ही देख लेते हम आपको, तो आज मिलने की इतनी बेकरारी ना होती, आज मिलने की इतनी बेकरारी ना होती। आई लव यू इंद्रजीत जी, हम आपसे बहुत प्यार करते हैं।